ଆମେ ଆମର ସେକେଣ୍ଡ ସେମିଷ୍ଟରର ସିକ୍ସଥ ପେପରର ଥାର୍ଡ ୟୁନିଟ୍ ଯାହାକି ପ୍ରଥମ ୟୁନିଟ୍ରୁ ତୃତୀୟ ୟୁନିଟ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମର ବେଦ ହେଉଛି ବିଷୟବସ୍ତୁ। ଏହା ଏକ କମ୍ପଲସରି ପେପର, ତେଣୁ ଏହି ବିଷୟ କହିବାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଏହା ଯେ ଏହା ତୁମର କେବଳ ଏଇ ସେକେଣ୍ଡ ସେମିଷ୍ଟରର ବିଷୟବସ୍ତୁ ନୁହେଁ, ବରଂ ଆଗକୁ ଅନେକ କମ୍ପିଟେଟିଭ୍ ଜାତୀୟ ସ୍ତରର କମ୍ପିଟେଟିଭ୍ ପରୀକ୍ଷା ବା ପ୍ରତିଯୋଗିତାମୂଳକ ପରୀକ୍ଷାରେ ମଧ୍ୟ ଏହା ତୁମର ବିଷୟବସ୍ତୁ ରହିଛି। ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଏ ବିଷୟ ଆଜି ପଢ଼ିବା। ବିଷୟ ହେଉଛି ନିରୁକ୍ତ, ଜାସ୍କଙ୍କର ନିରୁକ୍ତ। ତୁମେମାନେ ଜାଣିଥିବ ସାମାନ୍ୟ ବୈଦିକ ସାହିତ୍ୟର ଇତିହାସ ବିଷୟରେ ତୁମର ଜ୍ଞାନ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଥିବ। ଷଡ଼ ବେଦାଙ୍ଗ ଯେଉଁ ରହିଛି, ଷଡ଼ ବେଦାଙ୍ଗରୁ ଚତୁର୍ଥ ସ୍ଥାନୀୟ ହେଉଛି ନିରୁକ୍ତ। ନିରୁକ୍ତକୁ ବେଦର ସ୍ରୋତ୍ର ବା କର୍ଣ୍ଣ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। କାହିଁକି ନା ଆମେ କର୍ଣ୍ଣ ମାଧ୍ୟମରେ କୌଣସି ଶବ୍ଦ ଶୁଣିଲେ ଯେମିତି ଅର୍ଥ ପ୍ରତିଗ୍ରହଣ କରିପାରନ୍ତି, ଅର୍ଥ ଗ୍ରହଣ କରିଥାନ୍ତି, ସେଭଳି ଭାବରେ ନିରୁକ୍ତ ଶାସ୍ତ୍ରର ମୁଖ୍ୟ ଲକ୍ଷ୍ୟ ହେଉଛି ଅର୍ଥ ପ୍ରତିପାଦନ ଶାସ୍ତ୍ର। ଏଟିମୋଲୋଜି, ନିର୍ବଚନ, ଏ ହେଉଛି ନିରୁକ୍ତର ମୁଖ୍ୟ ବିଷୟବସ୍ତୁ। ବ୍ୟାକରଣ ଯେତେବେଳେ ଶବ୍ଦକୁ ପ୍ରତିପାଦିତ କରିଥାଏ, ନିରୁକ୍ତ ସେତେବେଳେ ଅର୍ଥକୁ ପ୍ରତିପାଦିତ କରିଥାଏ। ତେଣୁ ନିରୁକ୍ତ ଆଉ ବ୍ୟାକରଣ ପରସ୍ପରର ପରିପୂରକ। କୃଷ୍ଣ ବ୍ୟାକରଣସ୍ୟ ଇଦମ୍ ଶାସ୍ତ୍ରମ୍ ବୋଲି ନିରୁକ୍ତର ପ୍ରୟୋଜନରେ କୁହାଯାଇଛି। ତେବେ ଏଇ ନିରୁକ୍ତରେ ଆମର ସମୁଦାୟ 12 ଅଧ୍ୟାୟ ଅଛି, ସାମାନ୍ୟ ପରିଚୟ ତୁମେମାନେ ଜାଣିଥାଅ। ଏସବୁ ପ୍ରଶ୍ନ ତୁମମାନଙ୍କର କମ୍ପିଟେଟିଭ୍ ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍, ତୁମେ ତୁମର ବିଏଡ୍ ଏଣ୍ଟ୍ରାନ୍ସ ହେଉ, ନେଟ୍ ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍ ହେଉ, ବା ଅନ୍ୟ କୌଣସି କମ୍ପିଟେଟିଭ୍ ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍ ଯେଉଁଥିରେ ବେଦ ଏକର କିଛି ପୋର୍ସନ୍ ଥିବ ବା ବୈଦିକ ସାହିତ୍ୟର କିଛି ପୋର୍ସନ୍ ଥିବ, ସେଠି ଏସବୁ ପ୍ରଶ୍ନ ତୁମମାନଙ୍କର ଆସିଥାଏ, ସମ୍ଭାବନା ରହିଛି ଆସିବାର। ତେବେ ଏଇ ଯେଉଁ ଆମର ନିରୁକ୍ତ ଶାସ୍ତ୍ର, ଜାସ୍କଙ୍କର ସମୟ କୁହାଯାଉଛି ଖ୍ରୀଷ୍ଟପୂର୍ବ 9ରୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟପୂର୍ବ 7ମ ଶତାବ୍ଦୀ ବୋଲି କେହି କେହି ତାଙ୍କୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟପୂର୍ବ 8ମ ଶତାବ୍ଦୀ ବୋଲି ନିର୍ଦ୍ଧାରଣ କରୁଛନ୍ତି। ତେବେ ଏହି ସମୟକୁ ନେଇ ଆମର 9ମରୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟପୂର୍ବ 9ମରୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟପୂର୍ବ 7ମ ଭିତରେ ବୋଲି ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ କରାଯାଇଛି ସେହି ସମୟର ଏହି ଶାସ୍ତ୍ର, ଯାହାକି ନିଘଣ୍ଟୁ ନାମକ ଏକ ବୈଦିକ କୋଷ। ନିଘଣ୍ଟୁ କ'ଣ? ଏକ ବୈଦିକ ଶବ୍ଦମାନଙ୍କର ସଂଗ୍ରହ ଗ୍ରନ୍ଥ, ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଭାବରେ କିଛି ବୈଦିକ ଶବ୍ଦମାନଙ୍କର ସଂଗ୍ରହ, ଯାହା ହେଉଛି ନିଘଣ୍ଟୁ। ଯେଉଁ ନିଘଣ୍ଟୁରେ 5 ମାତ୍ର ଅଧ୍ୟାୟ ଥିଲା, ସେ 5 ଅଧ୍ୟାୟରେ କିଛି ଶବ୍ଦମାନଙ୍କର ସଂଗ୍ରହ, ଯେମିତି ତୁମେ ଡିକ୍ସନାରୀ ଦେଖିବାକୁ ପାଉଛ, ତେବେ ଡିକ୍ସନାରୀରେ ତ ତୁମେ ଅର୍ଥ ବି ପାଉଛ, କିନ୍ତୁ ନିଘଣ୍ଟୁରେ ଅର୍ଥ ମିଳିବନି। କିଛି ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ବୈଦିକ ଶବ୍ଦମାନଙ୍କୁ ସଂଗୃହିତ କରାଯାଇଛି 3 କାଣ୍ଡରେ ଏବଂ 5 ଅଧ୍ୟାୟରେ। ପ୍ରଥମ କାଣ୍ଡ ନୈଘଣ୍ଟୁକ କାଣ୍ଡ, ଦ୍ୱିତୀୟ ହେଉଛି ନୈଗମ କାଣ୍ଡ ଏବଂ ତୃତୀୟ ହେଉଛି ଦୈବତ କାଣ୍ଡ। ପ୍ରଥମ 2 ଅଧ୍ୟାୟ ତାଙ୍କର ଥିଲା ନୈଘଣ୍ଟୁକ କାଣ୍ଡ, ଦ୍ୱିତୀୟ 2 ଅଧ୍ୟାୟ ଥିଲା ନୈଗମ କାଣ୍ଡ ଏବଂ ଅନ୍ତିମ ଅଧ୍ୟାୟ 5 ଅଧ୍ୟାୟ ହେଉଛି ଦୈବତ କାଣ୍ଡ। ତେବେ ସେଇ ନିଘଣ୍ଟୁ ଗ୍ରନ୍ଥର ବୈଦିକ ଶବ୍ଦମାନଙ୍କର ସଂଗ୍ରହ ଗ୍ରନ୍ଥର ବ୍ୟାଖ୍ୟା ଗ୍ରନ୍ଥ ହେଉଛି ନିଘଣ୍ଟୁ, ସରି ନିରୁକ୍ତମ୍। ଏଇ ନିରୁକ୍ତରେ ସମୁଦାୟ 12 ଅଧ୍ୟାୟ ରହିଛି, ଆଉ 2 ଅଧ୍ୟାୟ ପରିଶିଷ୍ଟ ବା ଆପେଣ୍ଡିକ୍ସ ବୋଲି ଆମେ ଯେମିତି ବହିମାନଙ୍କରେ ଦେଖିବାକୁ ପାଇଥାନ୍ତି, ତ ପଛରେ ଯୋଡ଼ା ଯାଇଛି ବା ତାହା ମୂଳ ଗ୍ରନ୍ଥକର୍ତ୍ତାଙ୍କର କୃତି ନୁହେଁ ବା ରଚନା ନୁହେଁ, ଏଇଭଳି ଭାବରେ ତାକୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସଂଯୋଜନ ବୋଲି କୁହାଯାଇଛି। ତେବେ ଯେଉଁ ପ୍ରଥମ 12 ଅଧ୍ୟାୟ ଅଛି, ସିଏ ବି 3 କାଣ୍ଡ। ସେଠି ଯାହା ବିଷୟବସ୍ତୁକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି କାଣ୍ଡ ଭାବରେ ତାକୁ ବିଭକ୍ତ କରାଯାଇଛି। ତେବେ ନୈଘଣ୍ଟୁକ କାଣ୍ଡ ହେଉଛି ଆମର ପ୍ରଥମ ଅଧ୍ୟାୟ, ପ୍ରଥମ, ଦ୍ୱିତୀୟ ଏବଂ ତୃତୀୟ, ଏ ହେଉଛି ଆମର ନୈଘଣ୍ଟୁକ କାଣ୍ଡ ଏଠି, ଏବଂ ଚତୁର୍ଥ, ପଞ୍ଚମ, ଷଷ୍ଠ ଏଇ 3 ଅଧ୍ୟାୟ ହେଉଛି ନୈଗମ କାଣ୍ଡ, ତାକୁ ଏକ ପଦୀୟ କାଣ୍ଡ ବୋଲି ବି କୁହାଯାଉଛି। ତେବେ ଅନ୍ତିମ ଯେଉଁ ଉତ୍ତର ଶତକମ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଇଛି, ଯେଉଁଟାକୁ ଦୈବତ କାଣ୍ଡ ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି, ଯେଉଁଠିକି ସେଠି କେବଳ 1 ଅଧ୍ୟାୟ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ସେ 1 ଅଧ୍ୟାୟରେ ପଠିତ ହେଇଥିବା ଅଗ୍ନିଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଦେବପତ୍ନୀ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସପ୍ତମାନଙ୍କର ଚର୍ଚ୍ଚା ଏଇ ଦୈବତ କାଣ୍ଡରେ ଆମକୁ ଦେଖିବାକୁ ମିଳେ। ଦେବତା ପଦର ନିର୍ବଚନ, ସେ ଦେବତାଙ୍କର ପ୍ରଧାନ ସ୍ତୁତି, ସେ ଦେବତାଙ୍କର ଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନୀୟ ରୂପ, ଧର ପୃଥିବୀ ସ୍ଥାନୀୟ ଅଗ୍ନି ଯଦି ହେଲେ ତାଙ୍କର ଅନ୍ତରୀକ୍ଷ ସ୍ଥାନର ରୂପ କ'ଣ ହେବ, ଦେଉ ସ୍ଥାନର ରୂପ କ'ଣ ହେବ,
बा अंतरिक्ष स्थानीय जे इंद्र हेले तांकर पृथ्वी स्थानीय रूप कौन तांकर द्यु स्थानीय रूप कौन आदित्य जदि द्यु स्थानीय होंती तांकर पृथ्वी स्थानीय स्वरूप कौ भली एवं अंतरिक्ष स्थानीय स्वरूप कौ भली एभली भाव रे चर्चा मध्य करा जायची। त विस्तृत भाव रे दैव देवता तत्व को वर्णना करिछि दैवत कांड जो दैवत कांड अध्याय सात रु आरंभ कर अध्याय बार पर्यंत यह हूँ निरुक्त विषय रे जतकिंचित प्रारंभिक सूचना तेब से ही निरुक्त यहाँ जेहेतु कमन क्लास यही क्लास एवं समस्ते निरुक्त शास्त्र विषय रे निरुक्त ग्रंथ विषय रे अवहित परिचित नथिबारु मुझे मात्र कहली तेब निरुक्त वेदांग वेदर समस्त वेदांग मानकर वेदर अर्थ बुझे यथेष्ट सहायक रही अंग कहले उपकारक आम शरीर अंग प्रत्यंग जमी आम शरीर पर उपकारक साधित होती सामग्रिक भाव में ता शरीर को परिचालित करती शरीर आमर सुसंगत भाव विचरण कार्यक्षम होता है से भाई भाव में वेदशास्त्र समस्त छोटी जाक वेदांग उपकार अटंती अर्थ प्रतिबोधन रे अर्थ अवबोधन एवं अर्थ को सुरक्षित रखिबा एवं प्रतिपादन करिवारे छोटी जाक वेदांग मानकर यथेष्ट सहायता एवं आवश्यकता रही। निरुक्त शास्त्र रो प्रथम अध्याय ये बार अध्याय कहली तेणु प्रति अध्याय रे किछि किछि पाद अछि पाद भितर किछि खंड अछि एभले भाव रे अध्याय मानकर विभागीकरण करा जायछि। तबे प्रथम अध्याय रो प्रथम पाद रो तृतीय खंड रे षड भाव विकार विषय रे कह जायछि। निरुक्त शास्त्र जास्कंकर रचना एक कथा त सिद्ध तबे जास्क निरुक्त एक संप्रदाय कहले एक निर्दिष्ट शास्त्र आधार रे जो मैंने ज्ञान चर्चा करती ता संप्रदाय तो संप्रदाय कहले निरुक्त एक संप्रदाय सेमती व्याकरण एक संप्रदाय यह हूँ संप्रदाय तेबे निरुक्त शास्त्र रे निरुक्त नैरुक्ता ऐतिहासिका वेदर व्याख्या करने विभिन्न प्रकार मतवाद रही निरुक्त एक मतवाद बोली निरुक्त ही ता प्रतिपादन करें वेद अर्थ करने को ऐतिहासिक मत रही भाषा वैज्ञानिक मत रही जाज्ञिक मत रही नैरुक्त मानक मत रही नारासंस मानक मत रही निविद मंत्र मानक आधार मंत्र मंत्रार्थ कर आधिदैविक आधिभौतिक आध्यात्मिक अर्थ मध्य करा आख्यान समय आख्यान अनुसार कहले पुराण अनुसार निरुक्तर व्याख्या करा इत्यादि इत्यादि बहु भाव निरुक्तर आध्यात्मिक अर्थ वैज्ञानिक अर्थ इत्यादि इत्यादि आधुनिक बहु प्रकार अर्थ वेदर करा जाऊ तेबे यही निरुक्त मध्य वेदर अर्थ करने एक माध्यम बा एक आधार जो आधार रे जास्काचार्य प्रामाणिक ग्रंथ निरुक्त शास्त्र आम देखा पाचे किंतु कहार तात्पर्य यह जे निरुक्तकार जास्कर निरुक्त शास्त्र रे आहुरी 13 जनकर नैरुक्तकार मानकर ना नेचंदी जो 13 जन नैरुक्तकार मानक भितर केही के व्याकरण मध्ये अटंती कारण निरुक्त पढ़ीबा को प्राथमिक योग्यता कुहा जायछि जे व्याकरण ज्ञान थिबा दरकार तबे सही व्याकरण मानकर बा नैरुक्तकार मानकर जो ना नेचंदी तांका भितर जणे होचंदी बारशायणी बारशायणी शब्द एक दधिदांत पद हाँ केमती आम पढ़ा देखा बारशायणी पद वृषस्य गोत्रापत्यम बारशायणी बोली से कृष नामक ऋषि पुत्र बारशायणी तो वृष नामक वारशणीय बारशय्यंकर पुत्र बारशायणी तो वृषंकर पौत्र जी से हे बारशायणी ही ये प्रकार कहुई तेब से ही बारशायणी मतरे परीक्षार प्रश्न आसे केशांग मतेन षड भाव विकार भवंती बारशायणे कवि शब्दर रूप भलिया बारशायणी हर्षिकार तेणु कवि ही कवि कवय बारशायणी बारशायणी बारशायणय ये प्रकार रूपता रह तेब बारशायणी मतरे एठी भाव विकार भाव कहले अवस्था क्रिया एठी भाव प्रधान आख्यातम बोली कह जाए आख्यात कहले क्रिया गोटे कौन को बुझौच क्रिया एक निर्दिष्ट अवस्था को बुझौच निर्दिष्ट प्रक्रिया को बुझौच निर्दिष्ट कर्म बा कार्यर जो कौन समाहत हवार जो प्रक्रिया ताको ही बुझौच भाव प्रधान आख्यातम
सप्त प्रधानानि नामानि बोली आमर पद चारि प्रकार कौन कौन नाम आख्यात उपसर्ग निपात तेणु ये नाम एवं आख्यात नाम कहले जो सुबंत पद तुम्हें जहाँ को कौन भाव में विशेष पद भाव व्यवहार कर नाउन्स बोली आम कहे आख्यात कहले क्रियापद क्रियापद मान गोटे निर्दिष्ट भाव से रही अवस्था विशेष से रही कर्मर सूचना कर्म गोटे संपादित हो गए प्रक्रिया चली कथार सूचना से मिलूँ का तो ये से भाव विकार यही प्रकार जो अवस्था विशेष अच्छी संसार रे केवल मनुष्य कहीं समस्त जड़ चेतन समस्त को ये छोटी भाव बा विकार बा अवस्था दे कि गति करने को जन्म ठार मृत्यु पर्यंत से कथा को छोटी क्रिया द्वारा ये सूचे बारिशा आयणी तो ये सूचना दि जाए आम देखा इदानीम कारणात्मा अभाव निरूप्यते कारणात्मा कहले कौन सी गोटे तत्वर कारण कहले मूल तत्व बा मूल कारण कारण कहले हेतु कारण कहले उत्पत्तिर जोटा मूलभूत तत्व ताको आम कारण बोली कही था तहार भाव मान के भाव से कथा उत्पत्ति केमती हो कथाटार निरूपण कर तद विकारः भावस्य विकार भाव विकार कारणात्मा एव भावः कारणात्मा को ये भाव बोली कह जाए तस्य विकारः तस्य भावस्य विकारः भाव विकारः तो षष्ठी तत्पुरुष समास विकारः इति द्रव्य गुण कर्म भावेन अवस्थितः एई कथा कथा माने केमती भाव रे अछि द्रव्य भाव रे अछि गुण भाव रे अछि कर्म भाव रे अछि एई प्रकार समस्त कथा द्रव्य गुण एवं कर्म एई मानकर विकार घटी थाए बा परिवर्तन हे थाए संतः नाम आख्यात उपसर्ग निपात ही अभिधीयते परिवर्तन है कि से नाम बा आख्यात बा उपसर्ग बा निपात रूप से व्यवहृत होता से कहते तत्र विस्तरेण अयं विधीयते अयं नाम अयं भाव विकार विधीयते यही भाव विकार चर्चा वर्तमान करा जाऊ अछि तृतीयन खंडसूत्रेण अरे तृतीय खंड निरुक्तर प्रथम अध्याय प्रथम पादर तृतीय खंड रे ए प्रकार चर्चा करा जाउची जो गुड़ा बोल्ड अक्षर रे तुम मानक टेक्स्ट मो पठे सारी से को सही अनुसार तुम मैंने देखिबो षड् भाव विकाराः भवन्ति इति वार्ष्यायणी षड् भाव विकाराः भवन्ति छ गोटे भावर विकार घटी थाए बोली यह वार्ष्यायणी महर्षिंकर आचार्यंकर मत छोट अक्षर रे जहाँ लिखा जाइछि ता दुर्गाचार्यंकर वृत्ति आम से वृत्ति अनुसारे यार अर्थ को देखिबा अपि च लक्षणविदः विगृह्णन्ति भावशब्दं भवतेः स्वपदार्थे भवनं भाव इति भाव शब्द केमती है भवनं भाव भवनं नाम जत घटितं भवति जत संघटते जत प्रक्रियायां एव स्वरूपं नयति तदेव भाव स एव भावः इति पठन्ति च सन्मात्रं भावलिङ्गं स्यात् इति सन्मात्रं सन् जत सत् सत् नाम जस्य अवस्थितिः वर्तते तत् सत् जस्य अवस्थितिर्नास्ति सत्ता नास्ति तत् असत् इति तद् भावलिङ्गं स्यात् लिङ्गं नाम लक्षणं तत् भावलक्षणं स्यात् जस्य सत्ता वर्तते तस्य एव भावः कल्पयितुं शक्यते जस्य सत्ता नास्ति तस्य भावमेव कल्पयितुं न शक्यते इति तस्य विकाराः भावविकाराः सत्ता मात्रस्य यः ये ये विकाराः भवन्ति तेषां नीत्वा एव भावविकाराणां चर्चा अत्र क्रियते भाव विकाराः षड् भवन्ति इति सामान्यात् आत्मनः प्रस्कन्दाः इव सामान्यात् आत्मनः प्रस्कन्दः आत्मनः आत्मार यः शाखा प्रशाखा भळिया स्कन्द मुख्य गच्छर जेमती गंडीरु शाखा प्रशाखा स्कंद प्ररोहित होता है से भाव में स्वात्म निजर शरीर अंग प्रत्यंग जमी था भाव में स्वात्म ये कहले आत्मायुक्त शरीर को बुझौती से भाव में तहार प्रस्कंदा शाखा प्रशाखा विभागा प्रविभागा उपविभागा अर्थ संततत्वेन वैशेषिकेण भाव विकार आत्मलाभाय भवन्ति इति परः प्रयुज्यमानः शब्दपदार्थकः इति हि इति परः प्रयुज्यमानः शब्दपदार्थकः तो षड् भाव विकार भवन्ति इति वार्षायणी कहिके से रहिले तापर तार अर्थ बुझिबा पई का इति परः इति एई शब्द एमाने जोडिके तार अर्थ करुचन्ते सेति पई दुर्गाचार्य ए प्रकार लाइन लेखिचन्ति तो प्रयुज्यमानः शब्दः त भाव विकार त
वैशेषिकेण नाम विशेष रूपेण एठी वैशेषिक माने वैशेषिक दर्शन पदार्थ मानकर प्रकार को से बुझी थाए तबे एठी से कहउछंती जे भाव विकार आत्मलाभाय भवंती आत्मा को प्राप्त हवा पाए विकार माने अंतिम लक्ष्य को प्राप्त हवा पाए विकार माने ए प्रकार भाव रे गोटे निर्दिष्ट अवस्था रे यदि मनुष्य रही जानता ताहले तार परिणाम बा अंतिम परिणति को प्राप्त हो पारंतानी से क्रमशः मैंने प्रकार परिणति दे गमन करुँचर प्राप्ति लाभ पाईका बोली यही भाव में एटी षड्भाव विकार भवंती वर्षायणी बोली एटी कहले वृषस्य गोत्रापत्यम वृष गोत्र गोत्र जार अच्छे से वृष गोत्र जार आम समस्त गोत्र अच्छी तेणु ये गोत्र अनुसार आम मैने जाणी था आमर पूर्वज मैंने ऋषि जो मैंने थे निश्चित भाव में ऋषि मानक वंशधर तो वृष नामक ऋषि गोत्रापत्यमी अर्थे तिकादिभ्य फिंज प्रत्यय होठी वृष शब्द रु फिंज प्रत्यय हो कि इति गोत्रे फिंज प्रत्यय फिंज प्रत्यय हो वृष रु फिंज प्रत्यय हो फिंज प्रत्यय हो कि वृष रुक फल आर आदि वृद्धि आर आदेश हम तो ब हलंत्र आर मिसले वार हम आर्षायणी ही फिंज लगे स मूर्धन्य स्वरागम हो कि वर्षायणी ही प्रकार रूप इनि भी लगे नचे आर्षायणी शब्द जो हो तो यह भाव में वर्षायणी शब्द हो कौशल्य कर्माजाभ्याम चे इति सूत्रे पठिते न छाग वृषयोपि वार्तिकेन प्रत्यय सन्नियोगेन योगेन प्रकृति रूपं निपात्यते प्रकृति रूप को निपातित करा जाए शब्द निपातन सिद्ध शब्द किसी था तेणु एटी जो वर्षायण शब्द मध्य सेमती किसी सूत्र अनुसार निपातन जमती कौशल्य कौशल कुशल भाव कौशल्य सेमती वर्षायणी शब्द मध्य वृष शब्द ओरिजिनाली होती कहार तात्पर्य निर्देशतः उपलब्धानां षडिति वचनम स्वबधारणार्थम षडिति वचनम निजर अवधारणा गोटे गोटे आधार रे ए प्रकार छटा जाकर विकार घटुची ना कि भिन्न भिन्न आधार रे छटा जाकर घटुची माने क्रमशः एमाने गोटे गोटे स्तर तेणु प्रथम स्तर द्वितीय स्तर तृतीय चतुर्थ पंचम षष्ठ क्रमशः गोटे आधार रे गोटे शरीर रे गोटे पदार्थ रे गोटे द्रव्य रे ही संगठित होयछि एहा ही कहिवार तात्पर्य अतः अन्य भाव विकारा तेणु ये जो छटा जाक प्रक्रिया ता मैंने कर सारा सृष्टि रे समग्र सृष्टि रे केवल ये छटा क्रिया हूँ आउ किसी क्रिया ना ये प्रश्न मध्य मन को आसूची तेबे से स्पष्टीकरण करने जाए कहते कथा ये जास्कवि निजे कथा को उपसंहार करवा बेले भी कहे तेरे दुर्गाचार्य आगु सूची दौरान जे ये जो षड्भाव विकार रही अन्य क्रिया माने छोटी भाव विकार अंतर्गत से माने ता भितरे परिगृहित अटंती ना कि पृथक भाव में आम मुख्य छोटी भाव विकार छोटी क्रिया को नहीं एठी चर्चा करा जाउछि तो ये साम एव विकार न तो ते पृथक पृथक भ्य सी पृथक है कि से छोटे विकार भितर से अंतर्गत एतत् अनुपदम स्वयं स्फुटी करिष्यति अनुपदम अनुपदम पदम पदम अनुपदम अभिभाव समास अनुपदम त दिनम दिनम अनुदिनम पदम पदम अनुपदम शाखम शाखम प्रतिशाखम प्रातिशाख्य शब्द से तो तद भेदानम आह एवे भेद तार गोटी गोटी करना कहबी से छटा जाक भाव विकार कौन आम नेक्स्ट वीडियो देखा।